टुडे वी आर रीडिंग अ न्यू लेसन साउंड ऑफ म्यूजिक अ वेरी इंटरेस्टिंग लेसन चिल्ड्रन दिस पार्ट वन साउंड ऑफ म्यूजिक हैड गॉट टू पार्ट्स पार्ट वन इज अबाउट एवलिन ग्लेनी लिसन्स टू साउंड विदाउट हियरिंग इट्स सी चिल्ड्रन सम चिल्ड्रन आर बॉर्न विद रियल ग्रेट एबिलिटीज In, when you will read about this girl that is Evelyn Glennie, you will come to know that how she learns to play music. She cannot hear, but she learns to hear. She learns music, something very great. This is a very interesting lesson. You will really like it. And her story is a real motivation for every child. God may have taken her hearing, but He has given her back something extraordinary. There, it is always there that if God gives, if God does not give you one thing, He gives you one thing extra. The same was the case with Evelyn Glennie. She could not hear, she was deaf, but she has got one extraordinary quality. Now let us see what is it. Now we will read the account how she fought against a physical disability and made her life a success story. Now I am reading the story for you children. Rush hour crowds jostle for position on the underground train platform. A slight girl, a thin and lean girl looking younger than her 17 years, was nervous. Yet excited as she felt the vibrations of the approaching train. She could feel the vibration of the train. It was her first day at the prestigious. She was going to one Royal Academy of Music in London. And daunting enough for any teenager fresh from a Scottish form. She belonged to a very backward place, a small place that is Scottish form. But this aspiring musician faced a bigger challenge than most. She was profoundly deaf. She had a bigger challenge in her life. Despite of being deaf, she had to face a very big challenge. Evelyn Glennie's loss of hearing had been gradual. Slowly, slowly she lost her power of hearing. She dheere dheere sunne ki shakti gayi. Her mother remembers noticing something was wrong when the 8-year-old Evelyn was waiting to play the piano. एक बार वो पियानो बजा रही थी जब 8 साल की थी तो उसकी माँ को कुछ अजीब सा लगा दे कॉल्ड हर नेम एंड शी डिड नॉट मूव दे कॉल्ड हर एवलिन बट शी डिड नॉट रिस्पॉन्स आई सडनली रियलाइज शी हैड नॉट हर्ड मुझे ऐसा मदर ने कहा द नेम ऑफ द मदर इज एवेल ग्लेनी कि उसने सुना ही नहीं शायद उसको जाए तो सुना ही नहीं दे रहा और क्वाइट अ वाइल एवलिन मैनेज टू कंसील हर ग्रोइंग टफनेस फ्रॉम फ्रेंड्स एंड टीचर्स बहुत दिनों तक एवलिन अपनी डेफनेस को अपने बहरेपन को सबसे छुपाती रही बट बाय द टाइम शी वॉज 11 हर मार्क्स हैड डिटेरियरेटेड एंड हर हेडमिस्ट्रेस अर्ज्ड हर रिक्वेस्टेड हर पेरेंट्स टू टेक हर टू ए स्पेशलिस्ट बट सडनली देर वॉज ए लो परफॉर्मेंस ऑफ हर इन द क्लास सो द हेडमिस्ट्रेस ऑफ द स्कूल टोल्ड द पेरेंट्स की शो हर टू सम स्पेशलिस्ट देर इज समथिंग रॉन्ग विद एवलिन It was then discovered that her hearing was severely impaired. Then they came to know that she had a problem. She had that her hearing power has weakened. Impaired means was getting weak as a result of gradual nerve damage. Some nerve was damaged in her ear and she was losing her power of hearing. They were advised that she should be fitted with hearing aids. Uske kaanon mein machine laga do sunne ki and sent to a school for the deaf. Usko behro ke school mein dal diya gaya. Everything suddenly looked black, Evelyn, for everything. Everything changed for Evelyn from that day. Everything became very dark for her, very dull. But Evelyn was not going to give up. Evelyn ne soch liya tha ki main haar nahi manungi. She was determined to lead a normal life and follow interest in music. Now she said, I will always follow music. One day she noticed a girl playing a xylophone and decided that she wanted to play too. Usne एक दिन जल तरंग बजाने की कोशिश करी उसको लगा कि मैं भी बजा सकती हूँ मोस्ट ऑफ द टीचर डिस्करेज हर ज़्यादा टीचर ने कहा नो यू कैन नॉट बट परकशनिस्ट पर्सन हु प्लेज द ड्रम देयर वाज अ पर्सन
Ron Forbes, he used to play the drums, spotted her potential, spotted her talent. He began by tuning two large drums to different notes. Don't listen through your ears. That from on that day, Ron Forbes said to her, ki kaano se mat suno. He would say, try to sense it some other way. Kisi aur tarah se sunne ki koshish karo, says Evelyn. Suddenly, I could feel the higher drum from the waist up and the lower one from the waist down. उस दिन उसको ऐसा लगा कि वो ऊपर की कमर से ऊपर उसको पता चल रहा है और कमर से नीचे उसको कुछ सुनाई दे रहा है. Forbes repeated the exercise and soon Evelyn discovered that she could sense certain notes in different parts of the body. That day she realized that her other parts of the body can hear, can feel the sound. I heard, learned to open my mind and body to sounds of vibration. उस दिन से उसने vibrations और sounds को और तरीके से सुनना सीख लिया. The rest was her determination and hard work that led to success. She never looked back from that point. उस दिन से बाद उसने पीछे मुड़ के नहीं देखा. She toured the United Kingdom with a youth orchestra. She joined a youth orchestra party and by the time she was 16, she had decided to make music her life. उसने सोच लिया, I will make music my life. I will continue with this music. She auditioned for the Royal Academy of Music and scored one of the highest marks in the history of the academy. She performed in the Royal Academy and she got maximum and top most marks. She gradually moved from orchestral work to solo performing. Earlier she used to be in the orchestra party. Now she wanted to do some individual performance. At the end of 3 years course, she had captured most of the top awards. 3 saal ke course mein usne bahut sare awards jeet chuki thi. And for all this, Evelyn won't accept any hint of heroic achievement. If you work hard, she said, and know where you are going, you will get there. And she got right to the top. अगर तुम मेहनत करो और सोच लो कि तुम्हें ऊपर तक जाना है तो तुम्हें कोई रोक नहीं सकता. The world's most sought after multi percussionist with a mastery of 7,000 instruments and hectic international schedule. This was her success. It is intriguing to watch. It is very curious and fascinating, very attractive to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. एक ऐसी लड़की का गाना सुनना जो सुन नहीं सकती, उसका म्यूजिक बजाना was something very special, something very attractive. In our 2 hour discussion, she never missed a word. Men with bushy beards give me trouble. उसने कहा, जो धाड़ी वाले आदमी मुझे बहुत परेशान करते हैं. She laughed. It is not just watching the lips, it is the whole face. उसने कहा, केवल होंठों से काम नहीं चलता, पूरा चेहरा देखा जाता है, स्पेशली द आइज. शी स्पीक्स फ्लॉलेसली विद अ स्कॉटिश लिल्ट, अ वे ऑफ स्पीकिंग. शी कैन स्पीक, माई स्पीच इज क्लियर बिकॉज आई कुड, शी कुड स्पीक वेरी फ्लुएंटली, वेरी एफिशिएंटली द स्कॉटिश लैंग्वेज. माई स्पीच इज क्लियर बिकॉज आई कुड नॉट हियर टिल आई वॉज 11. मेरी स्पीच इसलिए साफ है क्योंकि मैं 11 साल तक कुछ सुन नहीं सकती थी, 11 साल तक सुन सकती थी. बट दैट डज नॉट एक्सप्लेन हाउ शी मैनेज टू लर्न फ्रेंच एंड मास्टर बेसिक जैपनीज. शी लर्न टू लैंग्वेजेस, वन इज स्कॉटिश शी ऑलरेडी न्यू, देन शी लर्न फ्रेंच एंड जैपनीज. सो एज फॉर म्यूजिक शी सेड, इट पोज इन थ्रू एवरी पार्ट ऑफ माई बॉडी. म्यूजिक तो मेरे सारे बॉडी शरीर के अंगों से निकलता है. इट टिंगल्स इन द स्किन, इट इज प्रिकिंग मी, इट गिव्स अ सेंसेशन टू माई स्किन, माय चीक बोन्स, इवन इन माय हेयर, मेरे बाल, मेरी स्किन, सब में इसकी सेंसेशन होती है म्यूजिक की. एंड शी प्लेज द ज़ाइलोफोन, शी कैन सेंस द साउंड पासिंग बाय द स्टिक इनटू हर फिंगर टिप्स. जब वो जलतरंग बजाती है तो उसकी डंडियों से उसको अपनी उंगलियों में सारी वेव्स म्यूजिक की पता चलती हैं, साउंड जाते हुए ऐसा लगता है उसकी उंगलियों में से जा रही है. बाय लीनिंग अगेंस्ट द ड्रम्स, जब वो ड्रम्स के ऊपर झुकती है, शी कैन फील द रेजोनेंसेस, एकोज ऑफ द साउंड फ्लोइंग इन टू हर बॉडी. जब ड्रम बजता है तो उसके सारे गूंज वो अपने शरीर में फील होती है. ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म शी रिमूव्स हर शूज, ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म शी रिमूव्स, अपने जूते हटा देती है, सो दैट द वाइब्रेशन पास थ्रू हर बेयर फीट एंड अप हर लेग्स, ताकि वो नीचे ज़मीन से जो म्यूजिक की वाइब्रेशंस हैं वो उसके पैरों से शी कैन फील दैम. Not surprisingly, Evelyn delights her audiences. She makes her public very happy. In 1991, she was presented with the Royal Philharmonic Society prestigious Soloist of the Year Award. सबसे अच्छे अकेले बजाने वाले का इनाम उसे मिला.
सेज मास्टर परकशनिस्ट जेम्स ब्लेड्स, गॉड मे हैव टेकन हर हेयरिंग, भगवान ने इसके सुनने की ताकत तो ले ली, बट ही हैज़ गिवन हर बैक समथिंग वेरी स्पेशल, वॉट वी हेयर शी फील्स, हम जो सुनते हैं वो ये महसूस कर लेती है, फार फ्रॉम डीपली देन एनी ऑफ अस, जो हम नहीं कर सकते वो ये फील कर सकती है, दैट इज़ वाई शी एक्सप्रेस म्यूज़िक सो ब्यूटिफुली, इसीलिए ये म्यूज़िक को इतनी सुंदरता से एक्सप्रेस कर लेती है, एवलिन कन्फेसेस शी एक्सेप्ट दैट शी इज़ समथिंग ऑफ अ वर्कहोलिक, कि उसको काम का नशा है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू स्टॉप हर फ्रॉम वर्किंग, आई हैव जस्ट गॉट टू वर्क ऑफन हार्डर देन क्लासिकल म्यूजिशियन, उसने कहा मुझे क्लासिकल म्यूजिशियन से भी ज़्यादा मेहनत करनी है, बट द रिवॉर्ड्स आर इनॉर्मस, बट द रिवॉर्ड विल बी वेरी बिग, अपार्ट फ्रॉम द रेगुलर कॉन्सर्ट्स, अपने अपार्ट फ्रॉम रेगुलर शोज ऑफ म्यूजिक, एवलिन ऑल्सो गिव्स फ्री कॉन्सर्ट्स इन प्रिजन, वो मुफ्त में प्रिजन में बजाती है हॉस्पिटल्स में, शी ऑल्सो गिव्स हाई प्रायोरिटी टू क्लासेस फॉर यंग, शी गिव्स कोचिंग टू यंग म्यूजिशियंस, एंड रिशलिन ऑफ द बेथोवन फंड फॉर डेफ चिल्ड्रन सेज देयर इज़ वन सोसाइटी दैट इज़ कॉल्ड बेथोवन फंड सोसाइटी फॉर डेफ चिल्ड्रन, शी इज़ अ शाइनिंग इंस्पिरेशन, शी इज़ अ शाइनिंग मोटिवेशन फॉर डेफ चिल्ड्रन, दे सी दैट देर इज़ नो वेयर दैट दे कैन नॉट गो फ्रॉम हर, द डेफ पीपल और डेफ चिल्ड्रन हैव लर्न दैट दे कैन गो एनी वेयर, देर इज़ नो प्लेस वेयर दे कैन नॉट गो, एवलिन ग्लेनी हैज़ ऑलरेडी अकम्प्लिश्ड मोर देन मोस्ट पीपल ट्वाइस हर एज, वॉट द पीपल एल्डरली पीपल कैन डू दी शी कैन डू एट अ वेरी अर्ली एज, शी हैज़ ब्रॉट परकशन टू द फ्रंट ऑफ द ऑर्केस्ट्रा एंड डेमोन्स्ट्रेटेड दैट इट कैन बी वेरी मूविंग, शी हैज़ गिवन मोटिवेशन टू दोज, उसने उन लोगों को बहुत प्रोत्साहन दिया है, दोज हु आर हैंडीकैप, जिनके बदन शरीर में कोई कमी है, पीपल विल लुक टू हर एंड से, ऐसे लोग उसको देखते हैं और बोलते हैं इफ़ शी कैन डू इट दैट द पीपल हैव लर्न फ्रॉम एवलिन, कि अगर ये कर सकती है तो मैं भी कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, दिस इज़ द थिंग विच द शी हैज़ मेड द अदर चिल्ड्रन लर्न फ्रॉम हर एंड नॉट द लीस्ट शी हैज़ गिवन एनॉर्मस प्लेजर टू मिलियंस, ना केवल नॉट ओनली दैट शी हैज़ गिवन दिस मोटिवेशन टू द चिल्ड्रन दैट इफ शी कैन दे कैन ऑल्सो, बट शी हैज़ गिवन लॉट ऑफ हैप्पीनेस टू द मिलियन ऑफ पीपल विद हर म्यूज़िक विद हर परफॉर्मेंसेज, सो दिस इज़ योर लेसन साउंड ऑफ म्यूज़िक एंड द गर्ल इज़ एवलिन, सी चिल्ड्रन हाउ स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन शी हैड, हर हैंडीकैप शी वॉज हैंडीकैप बट दैट डिड नॉट मीन एनी थिंग टू हर, शी ओवरकेम हर वीकनेस एंड गॉट सो मच सक्सेस, सो चिल्ड्रन वी कैन ऑल्सो वी शुड ऑल्सो नेवर लूज होप, वी शुड ऑल्सो नेवर फील डिप्रेस्ड, वी शुड बी थैंकफुल टू गॉड फॉर वॉट एवर द गॉड हैज़ गिवन अस, सो सच चिल्ड्रन हु हैव गॉट सम वीकनेस इन देम, सम दोज चिल्ड्रन हु आर हैंडीकैप दे शुड लर्न फ्रॉम द स्टोरी ऑफ एवलिन दैट इफ शी कैन दे कैन ऑल्सो डू, दे कैन ऑल्सो अचीव एवरी थिंग इन लाइफ, दे कैन ऑल्सो डू वॉट अदर पीपल कैन डू, सो द क्वेश्चन आंसर्स आई विल बी गिविंग यू सेपरेटली, यू विल डू द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ दिस पार्ट वन दैट इज द साउंड ऑफ म्यूजिक एवलिन द यंग गर्ल, नाउ थैंक यू चिल्ड्रन, थैंक यू वेरी मच।